ਹਾਂਜੀ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਟੂ ਆਲ ਆਫ ਯੂ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਮੈਂ ਐਸ ਪੀ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਕਲਾਸ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰੱਖੜੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਰੱਖੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਤੇ ਉਮੰਗਾਂ ਭਰਿਆ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ। ਅਤੇ ਸਭ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਤੀਜ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤਿਉਹਾਰ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਫੈਸਟੀਵਲ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਬੋਰਿੰਗ ਜੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੈ ਨਾ ਇੰਟਰਸਟ ਜਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਲਾਈਫ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਚਲੋ, ਇਸ ਤਿਉਹਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਫੈਸਟੀਵਲ ਦੀ। ਇਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਲਈ ਇੱਕ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਰੋਜ਼ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਰੋਜ਼ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਰੰਗ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ਼, ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਪਰੰਪਰਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਪਰੰਪਰਾਵਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਰੂਲਸ, ਇੱਥੇ ਰੂਲਸ ਅਤੇ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਖੈਰ, ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਮਾਡਲ ਵਰਬ ਬਾਰੇ। ਜਸਮੀਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਜੀ। ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਜਸਮੀਤ ਜੀ, ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ? ਆਈ ਹੋਪ ਸੋ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ ਫਾਈਨ। ਆਈ ਐਮ ਆਲਸੋ ਹੇਲ ਐਂਡ ਹਰਟੀ ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ। ਵੈਲ, ਦ ਪੁਆਇੰਟ ਇਜ਼ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਵੁੱਡ ਦੇ ਕੰਸੈਪਟ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਵੁੱਡ ਦੇ ਕੰਸੈਪਟ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੰਬਰ ਆਫ ਰੂਲਸ ਦੇਖੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਰ ਵੁੱਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਵੁੱਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ ਜਸਮੀਤ ਜੀ ਨੇ ਪਾਇਆ, ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ। ਅੱਛਾ, ਚਲੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ। ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਮਾਡਲ ਵਰਬ ਬਾਰੇ, ਚਲੋ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੰਸੈਪਟ ਕਰਾਂਗੇ ਹੀ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ ਨਾ ਵੀ ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ, ਜਨਰਲੀ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਰਿਪਲਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਨੋਰਮਲ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਸੌਖਾ ਆਂਸਰ ਹੈ, ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ। ਲਗਭਗ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ, ਪਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂੰਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਾ ਕਈ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਓ ਦੇਖੀਏ। ਹਾਂਜੀ, ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਵੀ ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ, ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਈ ਐਮ ਹੇਲ ਐਂਡ ਹਾਰਟੀ, ਆਈ ਐਮ ਹੇਲ ਐਂਡ ਹਾਰਟੀ, ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰਿਟੀ ਵੈਲ, ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰਿਟੀ ਵੈਲ, ਆਈ ਕੁਡੰਟ, ਆਈ ਕੁਡੰਟ ਬੀ ਬੈਟਰ, ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਅਤੇ ਆਈ ਐਮ ਓਕੇ। ਤਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ ਇੱਕ, ਦੋ, ਤਿੰਨ, ਚਾਰ, ਪੰਜ, ਛੇ, ਛੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਨਾਈਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ, ਨਾਈਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ, ਮਤਲਬ ਇੰਨੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਂਸਰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦੇਖੋ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਉਹੀ ਜਵਾਬ ਦਈਏ ਵੀ ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੁਛ ਅਜੀਬ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਕੁਛ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਵੀ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਬਾਕੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਵੇਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ, ਕੁਛ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ। ਅਤੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਮੈਂ 6 ਦੇ 6 ਸੈਂਟੈਂਸ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖਤੇ ਹੈ, ਅਤੇ 6 ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆਨਸਰਸ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਊਗਾ। ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਆਈ ਐਮ ਫਾਈਨ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ, ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਹਾਂ। ਆਈ ਐਮ ਹੇਲ ਐਂਡ ਹਾਰਟੀ, ਮੈਂ ਸਵੱਸਥ ਅਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰਿਟੀ ਵੈਲ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਆਈ ਕੁਡੰਟ ਬੀ ਬੈਟਰ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਬੈਟਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਆਈ ਕੁਡੰਟ ਬੀ ਬੈਟਰ। ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਹਾਂ, ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਹਾਂ, ਆਈ ਐਮ ਓਕੇ, ਆਈ ਐਮ ਓਕੇ। ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਫੋਰਨਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਈ ਐਮ ਓਕੇ, ਆਈ ਐਮ ਗੁੱਡ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਸਟਾਈਲ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦਾ। ਵੈਲ, ਚਲੋ ਇਸ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਕੰਸੈਪਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਆਪਣੀ ਮਾਡਲ ਵਰਬ ਦੀ ਕਲਾਸ। ਮਾਡਲ ਵਰਬ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਾਡਲ ਵਰਬ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਵੁੱਡ ਦਾ ਕੰਸੈਪਟ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਵੁੱਡ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਨਵੀਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ। ਦੇਖੋ, ਆਪਾਂ ਨਾ ਵੁੱਡ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਹੈਲਪ ਵੀ ਮੰਗ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਵੁੱਡ ਯੂ,
वुड यू कम विद मी? वुड यू कम विद मी? तो देखो कहिंदा जे तुसी किसे नूं पोलाइट रिक्वेस्ट करनी है ना, तो किसी तो पोलाइट रिक्वेस्ट करन लई भी आपां ना वुड दा यूज करदे आ, वुड यू कम विद मी। ठीक है, जे तुसी कहना होवे कि तुसी मैनूं पढ़ा दोगे, वुड यू टीच मी, कि तुसी मैनूं पढ़ा, मतलब पोलाइट रिक्वेस्ट, हंबल रिक्वेस्ट जो करनी होवे तां आपां इस तरह का सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज करते हैं। सतिंदर जी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सतिंदर जी, चलो भी आ जाओ एवं आ जाओ, सारे आ जाओ पहला, फिर आप स्टार्ट तो चलो करना ही है। आओ देखिए, तो वुड का आ एक नवा कंसैप्ट मैं तुहानू दस रहा, इनू भी तुसी राइट डाउन अपने रजिस्टर विच कर लियो। तो चलो वुड तो बाद हुण बारी आ जाती है शुड दी। अज आप देखांगे शुड दे कंसैप्ट की रहिंदे आ, शुड नू आप किवें किवें यूज कर सकते हैं। आओ देखो शुड का मतलब हुंदा है चाहिदा, चाहिदा है। ठीक है, चाहिदा है या चाहिदी है। ठीक है, इस तरह की जो गल करनी होवे ना आपां पंजाबी च, तो आपां शुड यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल पहली गल, पहला इहदा रूल कहिंदा सलाह देण लई कहिंदा जे किसे नूं आपां सलाह देनी है ना, सजेशन देना है, तो सजेशन देने लई आपां जनरली शुड यूज करते हैं। जिमें कि मान लो तुसीं किसे नूं कहना है भी यू शुड टेक एक्सरसाइज डेली। ठीक है, इहदा मतलब की बनता है भी तुहानू हर रोज कसरत करनी चाहिदी है, तुहानू हर रोज कसरत करनी चाहिदी है, जां तुहानू ये काम करना चाहिदा है, तुहानू ये काम नहीं करना चाहिदा, तुहानू ये चीज़ ऐं करनी चाहिदी है। मतलब जदों किसी नूं सलाह देनी होवे ना, जदों किसी नूं सजेशन देनी होवे, उदों आपां शुड दा यूज करदे आं। नैक्सट इहदा यूज देखिए, कहिंदा जिहड़ा नैक्सट इहदा यूज है ना, वो लैस्ट दे नाल पूरा एक स्ट्रक्चर बना के आंदा, लैस्ट दे नाल। फॉर एग्जाम्पल जे मैं लिखा वर्क हार्ड लेस्ट यू शुड फेल। ठीक है जी, तुसी ध्यान दियो क्योंकि ये जड़ा सेंटेंस है ना, ये सेंटेंस बहुत ज़्यादा एग्जाम दे विच पूछा जाता है, तो ये एरर बेस क्वेश्चन आते हैं, ध्यान दो। कहिंदा जदों तुसी लेस्ट यूज करोगे ना, LEST यूज करोगे, तो लेस्ट दे नाल हमेशा तुसी सिर्फ शुड ही लगा सकते हो, इत्थे लेस्ट तो बाद इधर सिर्फ शुड ही आ सकता है, शुड तो अलावा जे कोई होर चीज़ पा दी गई है तो वो एरर है। ठीक है जी, तुसी ये गल ध्यान रखनी है भी लेस्ट दे नाल सिर्फ आपां शुड दा ही कॉम्बीनेशन बनाने हैं, लेस्ट दे सेंटेंस विच उस तो बाद सिर्फ शुड ही हैल्पिंग वर्ब दे तौर पर या मॉडल वर्ब दे तौर पर आ सकता है, शुड तो अलावा होर कोई नहीं आ सकता। मीनिंग ऑफ लेस्ट, हाँ बिल्कुल यदा मीनिंग मैं क्रिएट करूँगा, मैं सारी गल दसूँगा, बिल्कुल तुसी परवाह ना करो। ठीक है, ये चीज़ पहली गल तुसी एकदम पल्ले बन लो भी लेस्ट दे नाल तां आपां शुड ही लगाना है, जे शुड दी थां ते कोई होर पाया होया, कुछ होर पाया होया, तो फिर वो गलत गल है। ठीक है, वो अपना एरर है। तो हुण देखो लेस्ट ते शुड दा मतलब की बनता है, लेस्ट ते शुड दी कॉम्बीनेशन दा मतलब हुंदा है किते एवें ना होवे कि किते एवें ना होवे कि, ये जड़ा मीनिंग है ना, ये मीनिंग बनता लेस्ट ते शुड दे कॉम्बीनेशन दा, या लेस्ट दा मतलब। इहदा मतलब की है मैं तुहानू दसदा, कदे कदे आपां कहिंदे आ ना सेंटेंस विच भी पढ़ लै। ठीक है, कदे कदे हुण जदों मान लो क्लास दे विच स्टूडेंट खप पाउंदे आ जां रौला पाउंदे आ, तां टीचर गुस्से विच झिड़कदा उहनां नूं, कहिंदा ओह पढ़ लो किते ऐ ना होवे तुसीं फेल हो जाओ। झिड़कदे आ कि नहीं, कदे चलो मैं तां नहीं झिड़किया बई, चलो
आपां इत्थे बैठे हैं, तुसीं उत्थे बैठे हो। हाँ कोई ना, मैं माड़ा मोटा इत्थों ऑनलाइन झिड़क लिया करूँगा तुहानू, ठीक है? ऑनलाइन तुहानू इत्थों पनिशमेंट मिल जाया करूगी, तुसीं घरे बैठे बैठे पनिश हो जाया करूंगी। तां कदे कदे आपां कह दिंदे आ ओए पढ़ लो किते ऐ ना होवे तुसीं फेल हो जाओ, किते ऐ ना होवे, आ गया ना, किते ऐ ना होवे, किते ऐवें ना होवे कि, ठीक है? तां इह जिहड़ा सेंस आंदा ना, इह सेंस हुंदा लैस ते शुड दा, ठीक है जी? तां इहदा की मतलब बन गया? कहिंदा कड़ी मेहनत करो, वर्क हार्ड, कहिंदा कड़ी मेहनत करो, लैस्ट यू शुड फेल, किते ऐ ना होवे भी तुसीं फेल हो जाओ, ठीक है? भी आपां किसी नूं सावधान कर रहे हैं, आपां किसी नूं सजेशन दे रहे हैं, सावधान कर रहे हैं आने वाले खतरे जां आने वाली किसी नैगेटिव चीज़ तो बचाउण लई, अगले नूं आपां है ना सतर्क कर रहे हैं, तो उहदे लई आपां ये स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं। हुण इत्थे दो तीन गल्लां हैं, वह गल्लां मैं तुहानूं दस दिंदा। वर्क हार्ड लैस्ट यू शुड फेल, कड़ी मेहनत करो किते ऐवें ना होवे कि तुसीं फेल हो जाओ, ठीक है जी? इत्थे यू तो बाद देखो लैस्ट आ गया, लैस तो बाद जे हैल्पिंग वर्ब आई तो आपां की लगाना, हमेशा शुड लगाना। हुण दूसरी गल ये कहिंदा, दूसरी गल कहिंदा भी जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि हर बार तुसी इधर शुड लैके ही आओ, तुसी सिर्फ लैस तो भी बना सकते हो, ठीक है जी? तुसी सिर्फ लैस तो भी बना सकते हो, लैस्ट यू फेल, बस ऐ भी कह सकते हो भी वर्क हार्ड लैस्ट यू फेल, कड़ी मेहनत करो किते ऐवें ना होवे कि तुसी फेल हो जाओ। मीनिंग दे विच कोई फर्क, मन मन मैरी वाला मैसेज, ओके चलो आ जाओ। भी देखो वर्क हार्ड लैस्ट यू फेल, कड़ी मेहनत करो किते ऐवें ना होवे कि तुसी फेल हो जाओ। तो लैसट कला लैसट भी आप पा के बना सकते हैं, जरूरी नहीं है कि शुड आना ही चाहिए। जे शुड ना भी हो भी अपने सेंटेंस के मीनिंग च कोई फर्क नहीं पैंदा। बट एक गल तुसी याद रखनी है, कहिंदा इत्थे हमेशा वर्ब की फस्ट फॉर्म आऊगी, लैसट तो बाद जिहड़ा यह फेल होने वाला वर्ब आ गया ना, यह हमेशा वर्ब की फस्ट फॉर्म च रहूगा, ठीक है जी? ये हमेशा वर्ब की फस्ट फॉर्म च रहूगा। तो याद रहे जे इत्थे यू की थां ते ही हुंदा तां वी आपां ही फेल एफ ए आई एल सिर्फ वर्ब की फस्ट फॉर्म लगांदे, आपां ही करके इत्थे एस आई एस कई बार लगा के दे दिंदा है, तां उह कॉमन एरर है, नहीं होना चाहिए, ठीक है जी? ऐ ना होवे भी ही तो बाद ना वर्ब की फस्ट फॉर्म पा के एस आई एस लगा के दे दे, एस आई एस नहीं आना चाहिए, क्योंकि आप मॉडल वर्ब कर रहे हैं तो लैसट अपना मॉडल वर्ब है, शुड भी अपना मॉडल वर्ब है, तो जे मॉडल वर्ब आया है तो उस तो बाद आप जनरली वर्ब की फस्ट फॉर्म ही यूज़ करते हैं, उदे विच आप जनरली वर्ब की फस्ट फॉर्म ही यूज़ करते हैं, ठीक है जी? तो ही तो बाद भी सिर्फ फेल रहूगा, जे इन्हें फेल्स पाता ना एस पाता या फिर कोई यह जा वर्ब पाता जिद ई एस लगे तो वह एरर है। तो उम्मीद है भी थानू यह जिहड़ा शुड का कंसैप्ट है ये चंगी तरह समझ आ गया होना है। हाँ लैसट दी कोई होर सेंटेंस भी, अच्छा कोई होर सेंटेंस लो जी, देखो कोई होर सेंटेंस देख लो, आप एवं कह सकते हैं ही वर्कड हार्ड लैसट ही शुड फेल। हुण ये देखो वर्कड हार्ड यानी कि यह सेंटेंस मैं पास्ट दे विच बनाया, कहिंदा उन्हें कड़ी मेहनत की, ही वर्कड हार्ड उन्हें कड़ी मेहनत की ता कि वह किते फेल ना हो जाए, ता कि वह किते फेल ना हो जाए। एवें तुसी होर भी सेंटेंस बना सकते हो, ही रनस फास्ट लैसट ही शुड मिस द ट्रेन, मिस द ट्रेन, ट्रेन कह लो, बस कह लो, कुछ मर्जी कह लो, जिहड़ी मर्जी तुसीं सेंटेंस जिहड़ी है वह लगा सकते हो। तो देखो की मतलब बनता, कहिंदा रनस, आ देखो रनस आ गया ना इत्थे एस आ गया, ही रनस, तो इहदा मतलब ये जिहड़ा सेंटेंस है मैं किहदे विच बनाया, प्रेजेंट दे विच, प्रेजेंट दे विच। हुण मैं ये सेंटेंस क्यों पाया, इहदे पिछे एक रीज़न है, मैं हुणी हुणी तुहानूं दस्सिया भी लैस्ट तो बाद जिहड़ा वर्ब आऊगा
वो हमेशा वर्दी फर्स्ट फॉर्म च रहना चाहिए, सिर्फ फर्स्ट फॉर्म च। पर इत्थे देखो मैं रन्स नाल एस लगाया, क्यों? क्योंकि ये लैस्ट तो पहला पाया मैं इत्थे ना, लैस्ट जिहड़ा है वो लैस्ट तो पहला मैं रन्स पाया, यानी कि वर्दी फर्स्ट फॉर्म दे नाल एस या एस आपां कदों लगाना है, लैस्ट तो पहला जे अपना सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट विच होवे तां करके। ठीक है जी, लैस्ट तो बाद नहीं आपां ऐ कर सकते, ही शुड मिस द ट्रेन हो गया। हुण जे मैं शुड नू ना लगावां तां भी ठीक है, लैस्ट ही मिस द ट्रेन तां भी ठीक है, कोई गल नहीं। हाँ ठीक है, भी शुड ना भी लगाओ तां भी तुहाडा सेंटेंस बन जांदा। ते इत्थे देखो, इत्थे जे मैं कहां ना भी ही मिसेस MISSES, इत्थे मैं मिसेस कर दां ना, फिर ये गलत है। ठीक है जी, आपां इस तरह नहीं कर सकते। तो उम्मीद है कि हुण तां तुहानूं चंगी तरह समझ आ गया होना। मैं एक बारी सैड हो जाना, तुसीं आ सेंटेंस एक बारी राइट डाउन कर लो जे तुसीं लिख रहे हो तां। हाँ जी, कंटिन्यूस च भी बना सकते हैं। हाँ, बिल्कुल कंटिन्यूस च भी बना सकते हो। ही इज रनिंग फास्ट, देखो किवें बना सकते हैं, ही इज रनिंग फास्ट, वो तेज दौड़ रहा है ताकि ओदी ट्रेन ना मिस हो जाए, लेस्ट ही शुड मिस द ट्रेन। ठीक है, वो तेज दौड़ रहा है ताकि ओदी ट्रेन मिस ना हो जाए, कंटिन्यूस च भी बना सकते हो। ठीक है, वैसे जनरली ना ये जनरली या तो ये पास्ट दे विच आ जाता है या फिर प्रेजेंट च आ जाता है, क्योंकि उन्होंने पास या प्रेजेंट नहीं देखना होंगे, उन्होंने ये देखना होंगे भी लैस्ट के नाल तुसी शुड का कॉम्बीनेशन किवें सैटअप किया हो, बस ये चीज़ चैक करनी होंगी है। हाँ, पास्ट आ जाए, पास्ट आ जाए, प्रेजेंट आ जाए, जिवें मर्जी आ जाए, वो कोई चक्कर नहीं है, बट ये चीज़ जरूर ध्यान रखनी है भी लैस्ट तो बाद जे उन्होंने शुड की थान पर वुड लाता, मस्ट लाता, है ना, ऑट टू लाता, यूज टू लाता, होर कोई मॉडल वर्ब यूज कर लिया तो समझ लो उत्थे एरर है, वो चीज़ गलत है। ठीक है जी, चलो आप नेक्स्ट कंसेप्ट करिए, फ्री ऑफलाइन क्लासेस, पंजाब गवर्नमेंट एग्जाम्स, रीजनिंग मैथ, GK, स्टैटिक, करंट, पंजाबी, इंग्लिश, तो हेल्प लिए देखो कितना कुछ असी लिया रहे हैं। वैल, हुण चलिए आप शुड दे कंसैप्ट तो बाद, हुण रह गया आपां करना मस्ट दा कंसैप्ट, मस्ट। देखो भी एक गल है, जिहड़ा मस्ट हुंदा, मस्ट दा भी मतलब हुंदा चाहिदा है। हुण तुसीं कहोगे कि सर ये तो पहला जिहड़ा तुसीं सानूं समझाया शुड उहदा भी मतलब है चाहिदा है, इत्थे मस्ट लाया तुसी, इत्थे भी लिख रहे हो चाहिदा है, फिर सानू फर्क किवें पता चलूगा भी फर्क की है? भाई टेंशन नहीं लैनी, मैं बैठा ना, मैं दसूंगा। आओ देखिए, ये जड़ा मस्ट है यदा पहला रूल कहता है भी जदों गल कंपल्शन होवे, जदों गल कंपलसरी होवे, कहिंदा जदों किसी सेंटेंस विच असी कोई इहो जिहा काम कर रहे हाँ या किसी नूं इहो जिही चीज़ सजैशन च दे रहे हाँ, सजैशन कह लो या कमांड कह लो, भी जिहड़ी जरूरी है, कहिंदा जे तुसी ये काम ना कीता ना तो फिर तुहाडा पक्का या तां लॉस हो जाणा है या फिर तुहानूं कोई पनिशमेंट मिल जाणी है। तां इहो जिहे सेंटेंस लई, यानी कि ये चीज़ बहुत ही मस्ट है, जरूरी है, अर्जेंट है, निसेसरी है, असेंशियल है, इंपोर्टेंट है। ठीक है जी, मैं इन्ने सारे सिनोनियम्स यूज़ किए हैं ताकि तुहाडे माइंड च ना इन्ने सारे वर्ड आन। ठीक है, आओ देखिए, कहिंदा जदों गल कंपलसरी होवे, जिवें कि जे मैं कहां यू मस्ट वर्क हार्ड टू क्रैक द एग्जाम, यू मस्ट वर्क हार्ड टू क्रैक द एग्जाम कंपलसरी है, कहिंदा तुहानू ना कड़ी मेहनत करनी पवेगी या तुहानू कड़ी मेहनत करनी चाहिए है जे तुसी क्रैक द एग्जाम, जे तुसी एग्जाम नू क्रैक करना है। ठीक है जी, तां करना ही पवेगा, यानी कि जे तुसी कड़ी मेहनत ना कीती तुसी एग्जाम क्रैक नहीं करोगे, सीधी जी गल है, नहीं करोगे तो फेल हो जाएंगे, तुहाडा लॉस हो जाऊगा, भी कोई
कुछ ना कुछ नुकसान, कुछ ना कुछ नैगेटिविटी इत्थे आ जूगी। ठीक है जी, तां यू मस्ट वर्क हार्ड टू क्रैक द एग्जाम। ते नाल एक गल ये भी सोचो, कहिंदा यू मस्ट वर्क हार्ड, तुहानूं करनी पवेगी, आपां ऐ नहीं कह सकते हां, तुहानूं करनी पवेगी, जरूरी है। ठीक है जी, जरूरी नहीं है कि हर बारी सिर्फ चाहिदा है यही सेंस लवांगे, करनी पवेगी, गागेगी वाला सेंस भी इत्थे आपां लै सकते हैं। मैं एक बारी राइट डाउन ही कर देना, गागेगी वाला, गागेगी वाला सेंस भी इत्थे आ सकता है, भी तुहानूं मेहनत जरूरी करनी पवेगी, करनी ही पवेगी, करनी ही पवेगी, तुहानूं मेहनत करनी ही पवेगी। जे मैं ऐ कहां मैनू पढ़ाना ही पवेगा, आई मस्ट टीच यू, ठीक है, आई मस्ट टीच यू, मैनू पढ़ाना ही पवेगा। ठीक है, मतलब जरूरी है। तो इत्थे देखो, एक तो गल कंपलसरी हो रही है, दूसरा कहिंदा स्ट्रोंग डिटरमीनेशन। ओहो, हाँ जी, उम्मीद है कि हुण तुहानू स्क्रीन दिखाई दे रही होगी। आओ देखिए, हाँ जी, एक तो देखो इतने कंपलसरी की गल होगी, दूसरा कहिंदा स्ट्रोंग डिटरमीनेशन, यानी कि पक्का इरादा। स्ट्रोंग डिटरमीनेशन का मतलब हुंदा पक्का इरादा, भी जदों तुहाडे माइंड विच कोई पक्का इरादा होवे ना, तां उस चीज़ नूं भी आपां मस्त लगा के रिप्रजेंट करते हैं। जिवें कि जी आप कही स्ट्रोंग डिटरमीनेशन लई, दूसरी गल आप करते हैं स्ट्रोंग डिटरमीनेशन, यानी कि पक्का इरादा, पक्का इरादा, मजबूत इरादा। एग्जाम्पल की है, इंडिया मस्ट विन द मैच, ठीक है जी, इंडिया मस्ट विन द मैच, इंडिया नू मैच जितना ही पवेगा, पवेगा गा, ठीक है जी। तो हर बार चाहिदा चाहिदा है वाला सेंस भी नहीं आता, गागी गी वाला सेंस भी ये विच आ सकता है। ठीक है, शुड दे विच भी इस तरह के केस हो सकते हैं, बट इत्थे देखो मस्ट जिहड़ा है वो चीज़ नू नेसेसरी करता है, कंपलसरी करता है, भी तुहानू ये करना ही पवेगा, तुहानू ये करना ही चाहिदा है। ठीक है, इंडिया मस्ट विन द मैच, इंडिया नू मैच जितना ही पवेगा, ठीक है, क्योंकि उन्हें ट्रॉफी गैट करनी है। चलो, ये दूसरा कंसैप्ट भी तुहानू याद हो गया होना, हुण देखदे हां इहदी होर किहड़ी गल रह गई। कहिंदा कहिंदा ड्यूटी बारे दसन लई, जे किसी की ड्यूटी बनती है, किसी नूं किसी काम ते लाया उहदी ड्यूटी बनती है, तो फिर उहदे लई भी उहदी ड्यूटी दे प्रति उहनूं जिम्मेदार बनाउण लई, उहदी जागरूकता दवाउण लई, है ना, भी ड्यूटी दे प्रति उह जागरूक रहे, तो जागरूकता लियाउण लई भी आपां मस्त यूज़ करदे आं। जिवें कि अ टीचर मस्ट टीच हिज स्टूडेंट्स, अ टीचर मस्ट टीच हिज स्टूडेंट्स, एक अध्यापक नू अपने स्टूडेंट्स नू अपने विद्यार्थियों नू जरूर पढ़ाना चाहिए, भी जे नहीं पढ़ाऊगा तो जरूर उहदा टीचर का किते ना किते लॉस हो जूगा। तो ही कह रहे हैं, या तो टीचर का लॉस हो जूगा या खुद स्टूडेंट्स का लॉस हो जूगा, क्योंकि नहीं पढ़ाया जा, जे ना पढ़ावे सीधी जी गल है बई, स्टूडेंट्स फेल हो जाएंगे या वो एग्जाम क्रैक नहीं कर सकेंगे। तो ये कहता जरूरी है, करना ही पवेगा, अ टीचर मस्ट टीच ही स्टूडेंट्स, एक अध्यापक नू अपने स्टूडेंट्स नू पढ़ाना ही चाहिदा है। तो एक गल मैं होर दसदा, यू मस्ट प्रैक्टिस, तुहानू प्रैक्टिस करनी ही चाहिदी है, जे तुहानू प्रैक्टिस करनी पवेगी ही पवेगी, जे तुसी प्रैक्टिस नहीं करोगे तो सीधी जी गल है, या तो तुहाडा लॉस हो जूगा या फिर तुहानू मैं ऑनलाइन पनिशमेंट दे दूंगा। ठीक है, ऑनलाइन पनिशमेंट।
चलो, उम्मीद है भी आ मस्त के कंसैप्ट तुहानू हुण तक याद हो गए होने। बस तीन गल्लां इहदे विच, होर कोई खास नहीं है। ये तीन गल्लां तुहानू क्लीयर हो गई होनी है, तो चलो फिर आप अगे वधीए। ठीक है जी, मस्त तो बाद एक ब्यूटीफुल कंसैप्ट हैगा ऑट टू। ऑट टू का भी मतलब हुंदा चाहिदा है, चाहिदा है या चाहिदी है। ऑट टू का भी मतलब हुंदा चाहिदा है, चाहिदी है। पर ये जिहड़ा ऑट टू है ना, ये सिर्फ एको ही गल है। कहिंदा ये तुहाडी ना मोरल ड्यूटी नूं दसदा, मोरल ड्यूटी नूं, या तुहाडे एथिकल ड्यूटी नूं दसदा। मोरल ड्यूटी कह लो, एथिकल ड्यूटी कह लो, आपां लिख लईए एक बार। इहदा इको एक कंसैप्ट है इहदा, कहिंदा एथिकल ड्यूटी नूं दसदा। एथिकल ड्यूटी कह लो या रिस्पोंसिबिलिटीज कह लो, या एथिकल रिस्पोंसिबिलिटीज नूं दसन लई। जुगनू जी कह रहे ने सर, अच्छा मेरी कल वाली क्लास नहीं मिली है तुहानू, कोई गल नहीं, करदे हैं इहदा भी हल करदे हैं। कई बारी ना पौन लग्या लेट हो जाता, कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, कर दें इहदा हल कर दें जी, तुसीं बिल्कुल टेंशन ना लो। आओ देखिए एक बार, कहिंदा एथिकल रिस्पोंसिबिलिटीज बारे दसदा। एथिकल रिस्पोंसिबिलिटीज यानी कि नैतिक जिम्मेदारियां की होंदियां, मैं तुहानू चंगी तरह दसूंगा। देखो, वी शुड हेल्प द पुअर, वी शुड हेल्प द पुअर, सानू गरीबां दी मदद करनी चाहिदी है, सानू गरीबां दी मदद, गरीबां दी मदद करनी चाहिदी है। हाँ ठीक है भी, सानू गरीबां दी मदद करनी चाहिदी है, चाहिदी है, तो चाहिदा वाला सेंस आ गया, चाहिदी है, चाहिदा है, ठीक है, चाहिदे हन, इस तरह का जिहड़ा सेंस बनता है तो वह असी इत्थे लिया। ये जनरली वी शुड, ओहो एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इतने शुड नहीं आऊगा। देखो जिहड़ा सेंटेंस में पाया ना, गलती ना लिखा गया, आप शुड नहीं पावांगे, ऑट टू पावांगे। इतने शुड नहीं लियाना आप, ऑट टू। ठीक है, वी ऑट टू हेल्प द पुअर। हुण मेरी एक गल ध्यान नाल सुनियो, उम्मीद है भी तुहानू ये गल समझ च आ गई होनी है भी इत्थे आपां ऑट टू पाया। कहिंदा सानू गरीबां दी मदद करनी चाहीदी है, कर दांगा जे आपां कर दिंदे हां तां ठीक है, ना करांगे कोई गल नहीं, कोई एड्डी वड्डी गल नहीं, भी सानू पनिशमेंट मिल जूगी जां फिर साडा कोई बहुत वड्डा लॉस हो जूगा। हुण तुहाडे माइंड च एक क्वेश्चन चल रहा होगा इस टाइम, सर जिहड़ा शुड है ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵਾਲਾ ਸੈਂਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਸਟ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵਾਲਾ ਸੈਂਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਔਟ ਟੂ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵਾਲਾ ਸੈਂਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਸੌਖੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹੀ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ ਸਰ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਫਿਰ। ਉਹ ਬਈ ਆ ਜਾਓ, ਸਮਝਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ। ਆ ਦੇਖੋ, ओहो आ की आ गया भी। चलो मैं तिना नू एक बार ना इकट्ठे ही कंपेयर करके तुहानू दसन लग्या, इकट्ठे ही कंपेयर करके दस रहा। एक बारी तुसी एक नज़र च देख लोगे ना, तुसी जिंदगी भर नहीं भुलोगे, सौखी जी गल है। कहिंदा पहला आपां कर ली गल शुड दी, फिर आपां कर ली गल मस्ट दी, फिर आपां कीती गल ऑट टू। ऑट टू, इस ऑट दे नाल जिहड़ा टू है वो लग्या ही रहिंदा है। ठीक है, ऑट टू, ऑट ते फिर टू। ठीक है जी, ऑट दे नाल टू फिक्स है, इहदे नाल हमेशा टू ही आना, कितें कोई होर प्रीपोजिशन ना ला के बह जाइओ। ठीक है भी, एक गल याद रहे। हुण देखो, शुड दा मतलब चाहिदा है, मस्त दा भी मतलब करना ही चाहिदा है,
ते और टू दा मतलब चाहिदा है। ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ੁੱਡ ਆਪਾਂ ਉਦੋਂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਨੋਰਮਲੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨੋਰਮਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਨੋਰਮਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨੋਰਮਲ ਹੋ ਕੇ, ਵੀ ਕੋਈ ਐਡੀ ਖਾਸ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੇਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਵੀ ਕਰ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦਊਂਗਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਬਾਹਲਾ ਹੀ ਵੱਡਾ ਲਾਸ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੋਰਮਲ ਗੱਲ ਨੋਰਮਲ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦੇਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁੱਡ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਯਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਫੈਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਲੋਕ ਨਿਰੇ ਬਿਮਾਰ ਪਏ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਵੈਲ ਫਿਟ ਐਂਡ ਫਾਈਨ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋਏ ਪਏ ਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰੋਗ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਲੱਗੇ ਪਏ ਆ। ਕਿਉਂ? ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਹੱਸਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਖੁਸ਼ ਬਹੁਤ ਰਿਹਾ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। ਅਬ ਦੇਖੋ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਪੀਨੈਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਹੈਪੀਨੈਸ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਮੁਸਕੁਰਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਹੱਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਉਹੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਹੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨੋਰਮਲੀ ਕਹੀ ਹੈ, ਹੱਸ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਹੱਸੋਗੇ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪਹਾੜ ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਵੀ, ਤਾਂ ਨੋਰਮਲੀ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿਤੀ। ਫਿਰ ਮਸਟ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕੰਪਲਸਰੀ ਹੈ, ਕੰਪਲਸਰੀ ਹੈ। ਕੰਪਲਸਰੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਨਡਿਸ ਇਨਡਿਸਪੈਂਸੇਬਲ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਨਡਿਸਪੈਂਸੇਬਲ, ਨਿਸੈਸਰੀ, NECESSARY, ਨਿਸੈਸਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਰਜੈਂਟ, URGENT, ਅਰਜੈਂਟ, ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ, ESSENTIAL, ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ। ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਵਰਡ ਹੈ, ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਵਰਡਸ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਯਾਦ ਕਰੀਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੰਪਲਸਰੀ, ਇਨਡਿਸਪੈਂਸੇਬਲ, ਇਨਡਿਸਪੈਂਸੇਬਲ, ਫਿਰ ਹੈਗਾ ਨਿਸੈਸਰੀ, ਫਿਰ ਹੈਗਾ ਅਰਜੈਂਟ, ਫਿਰ ਹੈਗਾ ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ। ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਮਤਲਬ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਤਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪਏਗਾ, ਪਏਗਾ ਹੀ ਪਏਗਾ, ਕਰਨਾ ਹੀ ਪਊਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਹੁਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚੀਜ਼। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਕਰੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੋਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਂ ਤਾਂ ਲਾਸ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਲਾਸ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਬਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਨੋ ਲਾਸ ਨੋ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਲਾਸ ਨਹੀਂ, ਨੋ ਲਾਸ ਨੋ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ। ਬਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਲਾਸ ਹੀ ਲਾਸ ਹੈ। ਚਲੋ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਲਿਖ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਲਾਸ ਹੋ ਜੂਗਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਵੀ ਹੋਊਗੀ, ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਲਾਸ ਵੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਵੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਟੋ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਐਥੀਕਲ ਡਿਊਟੀ, ਸਾਡੀ ਮੋਰਲ ਡਿਊਟੀ। ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਰੋਡ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਟੀਚਰ ਮਿਲ ਗਏ, ਕੋਈ ਪੁਰਾਣੇ ਟੀਚਰ ਮਿਲ ਗਏ, ਤਾਂ ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਅੱਜ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਟੀਚਰ ਤਾਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਰਿਸਪੈਕਟ ਇਨ ਦਾ ਸੈਂਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਮਸਤੇ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਜੀ, ਹੈ ਨਾ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਭਾਸ਼ਾ 'ਚ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛਣਾ, ਇਹੀ ਹੈ ਰਿਸਪੈਕਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲੋਂ ਇਹ ਦਿਲੋਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਐ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਕੇ ਕਹੂਗਾ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹ ਕਰ, ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰ, ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਾਊਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੇ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਮਿਲੂਗੀ, ਜੇ ਨਾ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਡੰਡਾ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਜੂਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੂਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਮਿਲੂਗਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲਾਸ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਲਾਸ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਐਂ ਵੀ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਆਦਰ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬਈ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਐਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਮਿਲ ਜੂਗੀ, ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਧਾਰਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ, ਹੈ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਕੁੱਟੇ ਮਾਰ ਪਊਗੀ ਜਾਂ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਪਊ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲਾਸ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ।
बट ये अभी अपने दिलों आवाज आंदी है भी सानू ये काम करना चाहिए है। तो जड़ी ये एथिकल ड्यूटीज होंगी है ना, जड़ा ऑड टू है कहिंदा एथिकल ड्यूटीज, एथिकल भी कह सकते हो, मोरल भी कह सकते हो, मोरल ड्यूटीज। ये तुहानू दिलों फील होंगी है, ये तुहानू दिलों फील होंगी है। ये तुहानू दिलों फील होंगी है भी सानू ये काम करना चाहिए। मान लो तुहाडा कोई दोस्त है, वो किसी मुसीबत च है, उन्होंने कुछ पैसों की लोड़ है, तो तुहानू उहदी हैल्प करनी चाहिए है। हुण ये दिलों आवाज़ आनी चाहिए भी हाँ मैं उहदी हैल्प करा, कितने ऐ थोड़ी है भी उहदी हैल्प करा ले कोई तुहाडी बांह फड़ दूगा, उहना उहदी बांह फड़ चल उहदी हैल्प कर, ऐ थोड़ी ना कोई कहूगा भाई तेरा दिल कहिंदा तां हैल्प कर दे यार, नहीं करता चल कोई गल नहीं, तू रज रसदा वसदा रह, तू हंसदा रह, तू वसदा रह बस, ठीक है। इस तरह की गल होंदी है। मोरल ड्यूटीज, नैशनल फ्लैग, नैशनल एंथम, हाँ बिल्कुल बिल्कुल नैशनल फ्लैग। आ देखो बहुत सोहनी गल कही है सतिंदर औलख जी ने, देखो हुण मान लो राष्ट्रीय गान हो रहा है ना, जन गण मन अधिनायक जय है, है ना, अपना नैशनल नैशनल जिहड़ा हैगा गाया जा रहा है, सारे इकट्ठ च मिल के गा रहे, तो अपनी रिस्पोंसिबिलिटी बनती है भी असी ना अटेंशन दे विच खड़े होइए, है ना, दोनों पैर अपने जोड़ के हाथ नू है मुक्का जिहा बन के, तो अपने पैरों नाल उन्होंने टच करा के सीधे खड़े रहिए, तो जन गण मन अधिनायक जय है जिहड़ा है वो बोलिया जाता उन्होंने बोलीए। हुण ये साडी मोरल रिस्पोंसिबिलिटी है, ऐ नहीं है भी जे असी हिल जाएंगे या डुल जाएंगे तो सानू कोई फांसी हो, फांसी की सज़ा हो जूगी, या सानू कोई मतलब इस तरह का कोई बहुत वड्डा लॉस हो जूगा, ना तो कोई लॉस होगा ना ही कोई सज़ा होगी, पर यह है भी आपां दिलों लगता है कि नहीं यार अपना नैशन अपने राष्ट्रीय झंडे का सम्मान है, देश का सम्मान है, तो सानू जिवें जो चीज़ परफॉर्म करनी है उवें परफॉर्म करना चाहिए। बिल्कुल सही गल है, नैशनल एंथम है, नैशनल फ्लैग है, बिल्कुल ठीक है जी। तो इस तरह दी गल्लां हुंदियां, तो उम्मीद है भी तुहानू हुण शुड, मस्ट ते ऑट दे विच कोई दिक्कत नहीं होवेगी। जे तुसी कोई नॉर्मल सजेशन कर रहे हो तो शुड लगा लो, जे कोई तुसी कंपलसरी गल कर रहे हो भी ये चीज़ तो होनी ही चाहिए है या करनी ही पवेगी, तो तुसी मस्ट लगा लोगे, तो जे तुहाडे दिलों कोई आवाज़ आती है भी सानू तो यार ये काम करना चाहिए, ठीक है, तो दिलों जदों आवाज़ आए तो फिर तुसी ऑट टू लगा लोगे। ये भी कहिंदा नो लॉस ते नो पनिशमेंट, कोई पनिशमेंट नहीं है, नो लॉस ते नो पनिशमेंट, कोई पनिशमेंट नहीं है। हुण मान लो मैं तुहानू चैप्टर पढ़ाता, एक गल मैं तुहानू दसदा, मान लो मैं तुहानू चैप्टर पढ़ाता ते हुण तुहाडी रिस्पोंसिबिलिटी बनती है भी तुसीं पढ़ो, तुहानू दिलों लगना चाहिए भी हाँ यार सर ने सानू कराया तो सानू भी ये काम है ना अपने रजिस्टर विच लिखना चाहिए जां उहदे नोट्स बनाने चाहिए है, तो हमने दिलों आवाज़ आ रही है। हूँ ऐ थोड़ी भी जो तुम नोट्स ना बनाओगे तो कोई बाला ही वड्डा लॉस हो जूगा, ठीक है, कोई बाला वड्डा लॉस भी नहीं है, तो मैं कहड़ा तुम्हें पनिशमेंट देन आ जूँगा भी हाँ भी चल काका रजिस्टर खोल अपना रजिस्टर दिखा किता कि नहीं किया, ठीक है, तो इस तरह की कोई गल नहीं होंगी, बट दिलों फील होंगे कि नहीं यार उन्होंने पढ़ाया ना सानू आना चाहिए, अज क्वेश्चन अज पढ़ाता कल जो क्वेश्चन पूछ ला, हूँ इस तो बाद आप एम सी क्यू स्टार्ट करा, है ना, ये अपना वर्ब चैप्टर खत्म करन तो बाद मॉडल वर्ब का बस अज का हो गया, कुछ कंसैप्ट अपने कल भी हो जाएंगे, कल तो बाद शायद आप एम सी क्यू कल तो नहीं मतलब मंडे तो फिर आप एम सी क्यू स्टार्ट कर लेना, फिर उत्थे मैं पूछूंगा, उत्थे जे ना आया फिर तो दिलों अंदरों आवाज़ आऊगी यार सानू पढ़ लेना चाहिए, ठीक है, तो ये जेडे दिलों आने की आवाज़ होंगी ना इनू आप एथिकल ड्यूटीज कह दें, फिर आप ऑट टू लगाने, फिर आप ना तो शुड लगाइए ना आपां मस्ट लगाइए, आपां लगावांगे ऑट टू, ठीक है जी। तो उम्मीद है कि तुहानू ये तीनों चीज़ां बहुत चंगी तरह समझ आ गई होनियां, जे सारियां नू समझ आ गई तो एक बार मैं दस दौ भी हाँ जी सर ओके है जी सब कुछ ओके है, एक बार पा दो कमेंट बॉक्स देखा मैं, हाँ भी पाओ पाओ जल्दी करो, ओके जी चलो जी। तो फिर हुण इस तो बाद ना आप अपना नैक्सट कंसैप्ट शुरू करांगे, नैक्सट जिहड़ा कंसैप्ट हैगा वो हैगा ये सीगा ऑट टू, ऑट दे नाल की लगता टू लगता आई अंडरस्टैंड, ओ आई अंडरस्टैंड, चलो पहला एक तो ये सेंटेंस नूं आपां सही कर लईए जिहड़ा आया होया आई अंडरस्टैंड, देखो
मैं तुहानू एक अंडरस्टैंड बारे एक गल दसदा। देखो दो गल्लां हुंदी है, एक तो हुंदा है भी मैं समझदा हाँ, समझदा हाँ, एक हुंदा है मैं समझ गया। समझ गया, हुण मेरी गल तुसी ध्यान नाल सुनियो। मान लो मैं तुहानू कोई टॉपिक पढ़ाया ते वो टॉपिक पढ़ा के मैं ख़त्म करता, ते ख़त्म करन तो बाद मैं तुहानू पुछया तुहानू समझ आया कि नहीं आया, ते तुसी मैनू की कहोगे? तुसी मैनू ये कहोगे कि सर मैं समझदा हाँ, एक ए भी आ मैं समझ सकदा हाँ। अच्छा चलो ये भी कर लेने, मैं समझ सकदा हाँ, लो भी आपां सकदा हाँ भी लगा लेने हैं। वैसे ये तो देखो सकदा हाँ सकदी हाँ कुड वाला सेंटेंस आ गया ना, कुड वाला कैन कुड वाला, चलो सकदा हाँ तो आप उतों ही सीखा सी कैन कुड वाले तो। खैर मैं ध्यान दो, ओ शिट फोटो, बस बस थोड़ी देर वेट कर लो भी, फोटो आ रही है। हाँ आ गई भी फोटो, हाँ जी स्क्रीन हो रही है, स्क्रीन डिस्प्ले हो रही है। नाउ द स्क्रीन शुड बी विजिबल, यस हाँ जी हो रही है। चलो भी ध्यान दो, इतने जे मान लो मैं कोई टॉपिक कराया तो मैं तुहानू सवाल पूछे भी हाँ जी तुहानू समझ आ गया कि नहीं आया, तो तुसी मैनू की कहोगे? तुसी मैनू ये थोड़ी कहोगे भी मैं समझदा हाँ, तुसी मैनू ये थोड़ी कहोगे भी मैं समझदा हाँ, तुसी मैनू ये कहोगे भी सर मैं समझ गया, मैं समझ गया। मैं समझ गया दा मतलब भी जिहड़ा समझण वाला काम है ना वो पास्ट दे विच हो गया, तो फिर तुसी पास्ट वाली गल करोगे तो वर्ब दी सैकेंड फॉर्म लगाओगे, तो की कहोगे तुसी? तुसी कहोगे आई अंडरस्टूड, आई अंडरस्टूड, या फिर कहोगे गॉट इट सर, गॉट इट, आई अंडरस्टूड या फिर गॉट इट कह दोगे, या फिर आप या फिर तुसी ऐ भी कह सकते हो आई गॉट इट सर, आई गॉट इट सर। ठीक है जी, मैं समझ गया, आई अंडरस्टूड, गॉट इट या आई गॉट इट सर। ठीक है जी, तीन तरीके नाल कह सकते हो। मैं समझदा हाँ डैट मीन्स आई अंडरस्टैंड, आई अंडरस्टैंड का मतलब होंगे भी मैं समझदा हाँ, आई अंडरस्टैंड का मतलब होंगे भी मैं समझदा हाँ। तो हुण देखो मैं समझ सकदा हाँ, मैं समझ सकदा हाँ, देखो सकदा सकदी आ गया कुड वाला सेंटेंस, सकदा हाँ कैन कुड वाला, यानी कि आई कैन अंडरस्टैंड, आई कैन अंडरस्टैंड। हाँ हाँ यानी कि गल प्रेजेंट की हो रही है, प्रेजेंट की क्षमता की गल हो रही है, तो जो भी गल प्रेजेंट की क्षमता की हो आप की लगाने कैन, तो जे यही हों मैं समझ सकता सी, जे ए कहना हों मैं समझ सकता सी, फिर कुछ नहीं ये कैन की थान पर फिर आप कुड लगा देंगे, कुड क्यों सी आया होना, कुड लगा देंगे क्योंकि सी आया होना, बस इन्नी क गल है। तो उम्मीद है भी तुहानू ये सारे कंसैप्ट भी बहुत चंगी तरह समझ आ गए होंगे। तो अगे तो जे मैं पूछा कि हाँ जी की तुसी मेरी गल समझ गए, तो तुसी इंग्लिश च मैनू रिप्लाई कर दियो आई अंडरस्टूड सर, या फिर सिर्फ लिख दियो अंडरस्टूड जी, या फिर लिख दियो गॉट इट सर। ठीक है भी गॉट इट भी कह सकते हो, गॉट इट आ देखो लिखिए गॉट इट, या फिर ऐ लिख दियो आई गॉट इट। ठीक है जिवें मर्जी रिप्लाई कर दियो। ठीक है चलो जी आप हुण करिए माड़ा जिहा नैक्सट काम जिहड़ा आप देखना सी वो देखिए। यूज्ड टू,
ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਟੂ ਲਗਾਇਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਔਟ ਟੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਔਟ ਦੇ ਨਾਲ ਟੂ ਲਗਾਇਆ ਸੀ, ਐਤਕੀ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਟੂ ਲਗਾਇਆ, ਹੈ ਨਾ ਯੂਜ਼ ਟੂ। ਆਪਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਬਾਰੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਅਧੂਰੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀ ਅਧੂਰੀ ਹੋਊਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਧਾ ਕਨਸੈਪਟ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਚਲੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਪਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਲਗਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ 'ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੈ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦਾ ਦਾਸੀ ਦੇਸੀ ਜਾਂ ਦੇਸਨ, ਦੇਸੀ ਜਾਂ ਦੇਸਨ ਦੀ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦਾਸੀ ਦੇਸੀ ਦੇ ਸਨ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ, ਕਹਿੰਦਾ ਪਾਸਟ ਪਾਸਟ ਦੀ ਆਦਤ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲਈ, ਪਾਸਟ ਦੀ ਆਦਤ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਈ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ, ਆਈ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੈਗਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੈਂਟੈਂਸ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਟੂ ਲਿਖਿਆ ਨਾ, ਟੂ ਟੂ ਤੋਂ ਜਸਟ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੋਟ ਲਗਾ ਦੇਣਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਯੂਜ਼ ਅਤੇ ਟੂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਆਪਾਂ ਨੋਟ ਲਗਾ ਦੇਣਾ। ਬਸ ਆਈ ਯੂਜ਼ਡ ਨੋਟ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ, ਮੈਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਨਹੀਂ ਖੇਡਦਾ ਸੀ, ਦਾ ਸੀ ਦਾ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਵੀ, ਜੇ ਜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਵਾਲਾ ਸੈਂਸ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਦੇਸੀ ਵਾਲਾ ਸੈਂਸ ਲੈ ਲੈਂਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਵੀ, ਸੋਰੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟੈਂਸ ਹੈ ਉਹ ਵਰਕ ਕਰਦਾ। ਜੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਯੂਜ਼ ਅਤੇ ਟੂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਆਪਾਂ ਨੋਟ ਲਾ ਦਾਂਗੇ, ਆਈ ਯੂਜ਼ ਨੋਟ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੈਂਟੈਂਸ ਦੱਸਤਾ, ਅਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਲਗਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਵੀ ਬਣਾਉਣਾ ਸਿਖਾ ਤਾ, ਅਤੇ ਸਰ ਜੇ ਇਹਦਾ ਇੰਟਰੋਗੇਟਿਵ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੀ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਯੂਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਜਾਓ, ਯੂਜ਼ ਆਏ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ ਇੰਟਰੋਗੇਟਿਵ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ ਇੰਟਰੋਗੇਟਿਵ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਯੂਜ਼ਡ ਆਏ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ, ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਯੂਜ਼ਡ ਸੀਗਾ, ਯੂਜ਼ਡ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਆਏ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਬਜੈਕਟ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਸਬਜੈਕਟ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕਰ ਦਿਓ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਸੇਮ ਹੈ, ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬਦਲਾਵ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬਸ ਮੈਂ, ਵਰਬ ਫਸਟ ਰਹਿਣੀ, ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫੋਰਮ ਹੀ ਲਗਾਉਣੀ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਟ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫੋਰਮ ਹੀ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈ। ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫੋਰਮ ਹੀ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਟ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵੀ ਕੇਸ ਆਊਗਾ ਜਦੋਂ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਰਬ ਦੀ ਆਈ ਐਨ ਜੀ ਫੋਰਮ ਲਗਾਉਣੀ ਹੋਊਗੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਉਹਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਆ ਮੈਂ ਇੰਟਰੋਗੇਟਿਵ ਸੈਂਟੈਂਸ ਬਣਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇੰਟਰੋਗੇਟਿਵ ਸੈਂਟੈਂਸ ਬਣਾਇਆ, ਇਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਿਡ ਲਗਾ ਕੇ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਫਟਰਆਲ ਗੱਲ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਾਸਟ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਪਾਸਟ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਪਾਸਟ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪਾਸਟ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਆਉਂਦਾ, ਪਾਸਟ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਡ ਵੀ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ, ਤਾਂ ਡਿਡ ਲਗਾ ਕੇ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਵੇਂ? ਡਿਡ ਆਏ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ, ਕੀ ਮੈਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡਦਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਕੀ ਮੈਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕੀ ਮੈਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਕੀ ਮੈਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡਦਾ ਸੀ, ਗੱਲ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਇੰਟਰੋਗੇਟਿਵ ਸੈਂਟੈਂਸ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਨੂੰ ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਯੂਜ਼ ਟੂ ਤੋਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ,
ਤੇ ਦੂਜਾ ਤੁਸੀਂ ਡਿਡ ਤੋਂ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਡਿਡ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਡਿਡ ਰੱਖ ਕੇ ਬਣਾਓਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਯੂਜ਼ ਵੀ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ 'ਚ ਆ ਜਾਊਗਾ, ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ 'ਚ। ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਯੂਜ਼ਡ, ਆ ਡੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਦੇਖੋ ਡੀ ਲੱਗਿਆ ਇੱਥੇ, ਬਟ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਯੂਜ਼ ਲਿਖਿਆ, ਯੂਜ਼ਡ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ, ਡੀ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਇੱਥੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਵੀ, ਇਹ ਫਰਕ ਆ ਜਾਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਡਿਡ ਲੱਗਿਆ ਨਾ, ਡਿਡ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ ਰਹੂਗੀ ਤਾਂ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਡਿਡ ਆਏ ਯੂਜ਼ ਟੂ, ਯੂਜ਼ ਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ, ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ, ਯੂਜ਼ ਹੋਊਗਾ ਬਸ ਇਕੱਲਾ ਯੂਜ਼। ਯੂਜ਼ ਟੂ ਪਲੇ ਫੁੱਟਬਾਲ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ ਰਹੂਗੀ। ਤਾਂ ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਯੂਜ਼ਡ ਦੇ ਮੈਂ ਆ ਤਿੰਨ ਕਨਸੈਪਟ ਦੱਸੇ ਆ, ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਕਨਸੈਪਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋ ਗਏ ਹੋਣੇ ਆ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਗਏ ਹੋਣਗੇ। ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਸਮਝ ਗਏ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਗਏ? ਰਿਪਲਾਈ ਕਰੋ, ਕਿਵੇਂ ਰਿਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਦੇਖਾਂ ਮੈਂ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ। ਕਰੋ ਰਿਪਲਾਈ, ਕੁਡ ਯੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਮਾਈ ਪੁਆਇੰਟ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਗਏ? ਹਾਂਜੀ, ਪਾਓ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ 'ਚ ਪਾਓ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਗਏ। ਆਈ ਗੋਟ ਇਟ, ਯਾ ਇਹ ਹੋਈ ਨਾ ਗੱਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਵੀ ਆਈ ਗੋਟ ਇਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵੀ ਕਨਸੈਪਟ ਆਊਗਾ ਜਿੱਥੇ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ ਪਾਈ ਜਾਊਗੀ, ਸੋਰੀ ਵਰਬ ਦੀ ਆਈ ਐਨ ਜੀ ਫਾਰਮ ਆਊਗੀ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਸਟਰਕਚਰ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਈ ਟੀ ਟੀ ਪੇਪਰ ਟੂ, ਨਿਊ ਬੈਚ, ਆਫਲਾਈਨ ਪਲੱਸ ਆਨਲਾਈਨ ਫਰੀ, ਸੇਲੀਅੰਟ ਫੀਚਰਸ, ਹਾਰਡ ਕਾਪੀ ਨੋਟਸ, ਹੋਮ ਡਿਲੀਵਰਡ, ਕਨਸੈਪਟ ਕਲੀਅਰੈਂਸ, ਲਾਈਵ ਪਲੱਸ ਰਿਕਾਰਡਿਡ, 1 ਈਅਰ ਵੈਲਿਡਿਟੀ, ਥਾਊਜ਼ੈਂਡਸ ਆਫ ਐਮ ਸੀ ਕਿਊਜ਼, ਟੋਪਿਕ ਵਾਈਜ਼ ਐਂਡ ਮਿਸਲੇਨੀਅਸ, ਹਾਈਲੀ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਐਂਡ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਡ ਫੈਕਲਟੀ। ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਦੇਖੋ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਨਸੈਪਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਦੇਖੋ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਸਬਜੈਕਟ ਹੋਵੇ। ਜੇ ਸਬਜੈਕਟ ਪਲੱਸ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਹੈ, ਜੇ ਤਾਂ ਸਬਜੈਕਟ ਪਲੱਸ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਆ ਗਿਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜੇ ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਬਟ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਬਜੈਕਟ ਆ ਜੇ, ਫਿਰ ਕੋਈ ਹੈਲਪਿੰਗ ਵਰਬ ਆ ਜੇ, ਫਿਰ ਸਬਜੈਕਟ ਆ ਜੇ, ਹੈਲਪਿੰਗ ਵਰਬ ਆ ਜੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਆਵੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵਰਬ ਦੀ ਆਈ ਐਨ ਜੀ ਫਾਰਮ ਲਗਾਓਗੇ। ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਹੈਲਪਿੰਗ ਵਰਬ ਹੈ, ਤਾਂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਵਰਬ ਦੀ ਆਈ ਐਨ ਜੀ ਫਾਰਮ ਲਗਾਵਾਂਗੇ। ਬਸ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ, ਇਸ ਕਨਸੈਪਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਹੋਪ ਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੋਵੇ। ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਜਸਟ ਬਾਅਦ ਜੇ ਸਿਰਫ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਆਇਆ, ਤਾਂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਰਬ ਦੀ ਫਸਟ ਫਾਰਮ। ਬਟ ਜੇ ਸਬਜੈਕਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਹੈਲਪਿੰਗ ਵਰਬ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮੇਨ ਵਰਬ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਰਬ ਦੀ ਆਈ ਐਨ ਜੀ ਫਾਰਮ ਲਗਾਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਕੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਬਣਦੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਨਸੈਪਟ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੋਊਗੀ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਾਏ ਹੋਏ ਕਨਸੈਪਟ ਵਧੀਆ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਕਲਾਸ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਆ ਮੇਰੀ ਬਸ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਦੇਖੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਲਓ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਭਾਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਕਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰ ਦਿਓ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਚਲੋ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਵਰੀਵਨ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਫੋਰ ਲਿਸਨਿੰਗ ਟੂ ਮੀ ਵੈਰੀ ਅਟੈਂਟਿਵਲੀ, ਐਂਡ ਵੀਲ ਕੰਟੀਨਿਊ ਦਿਸ ਚੈਪਟਰ ਦ ਡੇ ਆਫਟਰ ਟਮੋਰੋ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਐਵੇਂ ਹੱਸਦੇ ਵੱਸਦੇ ਰਹੋ, ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਹੈ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ।